है देखो, ये देखो इसकी कभी प्लेन है। नहीं तो जवाब दो वाला। श्री शिवाय नमस्ते, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। स्वागत है गाइस आपके अपने चैनल पे। तो गाइस आज की वीडियो होने वाली थोड़ी सी फनी मोमेंट में, क्योंकि आज मैं लेकर आया हूँ गिव मी अ पॉपकॉर्न। तो गाइस आज मैं लेके आया हूँ ये पॉपकॉर्न, जो कि मैं, मेरा भाई, मेरी बहन सब मिलके एंजॉय करेंगे। यस, तो पॉपकॉर्न क्या पॉपकॉर्न क्यों पॉपकॉर्न होते हैं यहाँ पे? पॉपकॉर्न लिखा है यहाँ पे, आप बोल रहा पॉपकॉर्न लिखा है पॉपकॉर्न। तो गाइस जो भी है पॉपकॉर्न बोलो। तो गाइस आज पॉपकॉर्न हम लोग खाने वाले हैं। तो आज हम पॉपकॉर्न बनाएंगे। इसमें ये आपका लिया हुआ बैठा हुआ है पहले से इतना बड़ा कुकर, और सिर्फ मात्र ये नहीं लाया है, इसे सिर्फ खाने में मजा आता है और ये कुछ नहीं करवाएगा अभी आगे। वो कुछ भी सही मैं बनाऊंगा। तो गाइस ये मैं भी 10 रुपए, बनाऊंगी। हाँ 10 रुपए का है, पर इसने इतना बड़ा कुकर ले लिया है, प्रेशर कुकर। इसमें देखते हैं कैसे बनता है। छोटे वाले कुकर में मजा ज़्यादा सही रहेगा, खुल के बन जाएंगे फिर। और ये बटर फ्लेवर में है, अच्छा है। देखते हैं बनने के बाद कैसा लगता है। चलो वो आप लोगों को मैं जरूर ट्राई करके बताऊंगा। बने रहिए मेरी तरह इसी तरह वीडियो में। अपना बोरी में लपेट लिया है। अब हम आ गए किचन में, किचन की तरफ। आइएगा। मेरी बहन ने गैस ऑन करी है। एक मात्र 10 रुपए के पॉपकॉर्न के लिए हम तीनों लगे हुए हैं, तीनों। कुकर रख चुका है, अब हम इसमें डालेंगे पॉपकॉर्न। इसमें तो थोड़ा सा बढ़िया लग रहा है भैया। हाँ अंदर से मुझे बहुत प्यारा लगेगा भैया। लगाओ दिखाओ, देखिए गाइस। ये धुआं इसलिए निकल रहा है क्योंकि इसमें पानी था। राधे हट। अच्छा लग तो गाइस हम लोगों ने कैंची बहुत ढूंढी, हमें कैंची ही नहीं मिल पा रही है। तो हमें देसी तरीका इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो कि है ये। इसे गर्म करके वैसे हम इसे मुंह से ही फाड़ सकते हैं, लेकिन हाँ मैंने चाकू गर्म करने पे लगा दिया था। पर ये चाकू की धार नहीं है, इसकी धार बहुत तेज है। देखो, ये देखो इसकी कभी प्लेन है। नहीं तो जवाब दो वाला सही। कैंची मिल तो गई, कैंची नहीं। अब हम इसे काटते हैं। इसमें लिखा है 3 मिनट तक हॉट इन द कुकर। हॉट इन द यानी कि गरम कुकर में। मेरे इंग्लिश में आप उठा रहा है ये, इसको देख रहा है। हट, ये देख सकते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं इसके अंदर कैरमल वगैरह सब है पहले से ही। दिखाओ ना, आप देखिए। हाँ भैया मिला हुआ होता है, आप पहली बार खा रहे हो। टेस्ट कर लीजिए। नमक है, जानवर होगा नमक है। मुझे भी गाइस सब ट्राई कर रहे हैं इस चीज को, इसी में खत्म कर देना। तो अब हम इसे कुकर में डालने जा रहे हैं, पर हमारी गैस ऑफ कर दी। आप नहीं करी होगी, आपको चलेगा कुकर जल जाता यार। तो अब हम इसमें डालेंगे आगे छट्टी निकल रही है, ऐसा लग रहा है। क्या बोल दिया गाइस ये पागल हो गया है। ओहो, गुली दे दो। देख हाथ पीछे दे दो। कुकर ना कर दिया। आप इसे अंदर देख सकते हैं। अब हम इस कुकर को थोड़ा सा उल्टा करके रख देंगे, ताकि हमारे पॉपकॉर्न ज्यादा बाहर ना निकले और दिखेंगे भी गाइस। वो जब फूलेंगे। हमें ज्यादा टाइम नहीं हुआ, और देखिए अगर हल्का सा दिख रहा हो, ये अपने आप फिर से फूलने लगी है। बंद कर भैया ना, एक बार मना कर रहे हैं। एक बार देखिए गाइस मैंने खोल दिया। माही फ्रेंड्स, आप आवाज सुन सकते हैं इस चीज की। दिखाओ ना, दिखाओ। गाइस ये बन चुके इतनी जल्दी। ये 3 मिनट की जगह 2 मिनट में बन गए। अरे ये 2 मिनट भी नहीं बने, काफी जल्दी बन गए, बहुत ज्यादा जल्दी बन गए। अच्छा फ्रेंड्स, हमारे पॉपकॉर्न बन के रेडी हैं, और ये देखिए क्या कर रहे हैं। जब पैकेट बच जाता, इसका जो नमक और कैरमल वगैरह है वो ये सब खा रहा है। उसको चाटने का मजा ही अलग आता है। माही कैसे बने जल्दी बता। बहुत अच्छा। सब इसी में से खा लेगा। तो खोलो, लाइट खोलना बहुत ज्यादा जरूरी है, तभी तो फेस एकदम क्लीन आता है। गाइस ये हमने निकाल के रख लिए, और मैं आपको बताऊं इसमें नमक वगैरह एकदम बहुत ज्यादा परफेक्ट है। ये क्या बात हुई? मतलब मेहनत हम लोगों
बताओ कैसे लग रहे हैं ये? बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत अच्छे। तो हम भी ट्राई करेंगे ये। और मैं आपको बताऊं, मैंने इसे कुकर में ही रखे थे, थोड़े जल गए हैं। ये देखिए गाइस, जल गई है। हाँ वो आपने जला दिए। बस तो जला कोई हुआ दिखाना खाने जरूरी में है? अच्छा लगता है। तो गाइस मैं आपको टेस्ट करता हूँ कैसे बनेगी। बाकी भाई ये गिरा रहा है पागल। अच्छे से खाओ। तो गाइस ये बहुत ज्यादा बढ़िया बनी, अच्छे लग रहे हैं। पर एक बात है गाइस, 10 रुपए में ये बहुत बन गए हैं, ये भी अच्छी बात है। माँ इतनी भी मत कर, दे तो एक से। हमें भी दो। हमें भी नहीं दे रहे। हमें भी दिलवा। हाँ बोले तो हम जिसको सही है इसको दे दो। बढ़िया है और हम लोग तो एंजॉय कर रहे हैं। फिलहाल में से पूरा कटोरा ले लिया, हमें नहीं दिया, हमें तो गाइस नहीं मिले हैं। मैं अपने भैया का और हाथ अगर से तो आप सब मिलके बोले जय माता दी। जोर से बोलो जय माता दी। गाइस बोलो जय माता दी। बस। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना। कमेंट में जरूर बताना 10 रुपए में गाइस बहुत ज्यादा है ये, तो वाकई बहुत ज्यादा बढ़िया लग रहा है। और वीडियो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।